घोड़ा बाजार में जोधपुर का विश्व प्रसिद्ध मिर्च बड़ा कैसे बनता है जरा देखते हैं। और हम इसको खाएंगे भी और इसको बनते हुए भी देखेंगे। सावधान कोई या जेब में दिखाई दे पुलिस को सूचना दे अनजान व्यक्ति की दोस्ती ना करें। अनजान व्यक्ति आपको नशीला पदार्थ बताकर आपके रुपयों की लूट कर सकता है। अनजान व्यक्ति से खाने पीने की पानी से बचें। दुकानदार दुकान के सामने कचरा पात्र कोई भी व्यक्ति शराब पीता हुआ पाया गया उस पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। ऊँट मादा, ऊँट नर, ऊँट सवारी বাইরে লড় हाँ मार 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 थारी नहीं लिए अरे अपन धारे उधर शूटिंग नहीं दो थारी ले तो कहीं हो गयो और भी नहीं मैं मिर्ची बड़ा कैसे बने पूरी शूटिंग कर वही लूँ मैं तो। मुझे मिर्ची बड़ा बहुत अच्छा लगे। हाँ आई ये अरे हाँ जलेबी ले बा खाली कर किलो जो हाँ खाली कर रहे बात यार कौन जरा दे खाली करो तो लावा नहीं बराबर कम किलो बना क्या
खाली शूटिंग पूरा निकलने अपनी गाड़ी को रास्ते से डालें। जाते रहते इतना लिया कर दो। एक रात 8 बेला गल उन्होंने केले गाड़ी दो पकड़ो एक सबमिट लो सबमिट लो मत गलो लाओ दो पकड़ो लो लो डाटा में जो नहीं हो ये अगर 15 रुपया 8 देना है यो लो पकड़ ले दो फिर दूंगा और याद बड़े मोटे 3 तो पहुँचने को सर ने यार बात हो अब बात नहीं आपने दिया फिर हम जा बैठा आपने दौड़ी जाइए 9 बजे ठीक 9 बजे पशु प्रतियोगिताओं के अंतर्गत एवं ऊँट वंश की विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। सच्ची गलो पकड़ो सर 2 से 4 दांत 1 मिनट जोड़ा मुझको भी दो एक मुझको भी दो दो एक मिनट बैठो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।